हेलो एवरीबॉडी, गुड मॉर्निंग एंड थैंक यू फॉर माय वाचिंग वीडियो। थैंक यू फॉर सपोर्ट। आज मैं आपको बोल रहा हूँ मेरा रॉनिन के डिटेल्स में, क्योंकि मेरा रॉनिन दिया हुआ सर्विस सेंटर में 1 वीक हो गया। लास्ट मंडे दिया था, तो येस्टरडे मुझे मिला। क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या किया है गाड़ी में, और आप लोग देख सकते हैं सुबह सुबह का धूप, सूर्यदेव। तो ये रहा रॉनिन। तो पहले से कंपेयर में साउंड नहीं है, अभी नॉर्मल साउंड है। मैं आपको स्टार्ट करके भी दिखा देता हूँ गाड़ी का। गाड़ी अभी पूरा चकाचक गाड़ी को पूरा चिकना बना दिया। अक्सर मेरा गाड़ी ऐसा नहीं रहता है, क्योंकि मैं महीने में एक बार भी बहुत रेयर से अच्छे से धोता हूँ। डस्टिंग थोड़ा थोड़ा कर लेता हूँ। गाड़ी येस्टरडे आया है, आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि वो पॉलिश करके वो धूल चिपकाया हुआ ऐसा ही है। देखिए ये हाल है गाड़ी का, ऐसे ही है, क्योंकि वो येस्टरडे पॉलिश करके दिया था वो लोग ने। वो पॉलिश में थोड़ा बाहर खड़ा रख दिया था मैंने, ये हाल है। तो चलो वीडियो को आगे लेके जाके गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं। गाड़ी मेरा 4955 किलोमीटर हो गया, और ये गाड़ी का सर्विस भी कर दिया वो लोग ने। अभी गाड़ी का जो साउंड, नॉर्मल साउंड है, ये ऐसा आ रहा है। तो इससे तो ये साउंड बेटर है, काफ़ी अच्छा आ रहा है, नॉर्मल साउंड है इंजन का। आई होप बाद में फ्यूचर में नॉइज़ ना आए, मैं उसका होप करता हूँ। क्योंकि मेरा ऐसा नहीं कि मेरा पहली बार ये प्रॉब्लम है, क्योंकि पहले भी वो लोग ने सॉल्व करके दिया था प्रॉब्लम को। जब गाड़ी खरीद के 3-4 महीने जब तब गाड़ी चला था 4000 फर्स्ट सर्विस में भी ये चीज़ हुआ था। वो लोग ने इंजन खोल के कुछ करके, पता नहीं, नो आइडिया क्या किया, वो लोग ने कुछ अपडेट नहीं किया, तो तब भी साउंड कम था। फ्यूचर में चलाते चलाते अभी 4000 पहुँचते साउंड ज़्यादा हो गया। तो होप अभी ना होए। तो यही है, गाड़ी का नॉइज़ अभी नहीं है। आई होप ये तो नॉर्मल साउंड होगा इंजन का, नॉर्मल साउंड होगा मेरे हिसाब से। बाकी ओवरऑल थोड़ा चला के देखना पड़ेगा, क्योंकि अभी तो मैंने ज़्यादा चलाया नहीं है इसको। अराउंड कितना 2 किलोमीटर चला के आया हूँ। सुबह का 6:30 हो रहा है, क्योंकि मुझे थोड़ा इसका रिव्यू बनाना था, तो इसलिए जल्दी उठ के आया हूँ मैं। तो अभी तो उतना पता नहीं चलेगा, थोड़ा चलाने के बाद ही मुझे पता चलेगा कि गाड़ी का कैसा है लॉन्ग ड्राइव के बाद। क्योंकि लॉन्ग ड्राइव के बाद ही मुझे प्रॉब्लम फेस हो रहा था, और लोड में प्रॉब्लम फेस हो रहा था। तो इसके साथ साथ मेरा सेकंड सर्विस भी कर दिया वो लोग ने, क्योंकि ऑलमोस्ट 5000 किलोमीटर हो गया था। तो सेकंड सर्विस भी ख़त्म कर दिया वो लोग ने। सेकंड सर्विस में वही मेरा बिल आया, सेकंड सर्विस में अराउंड 1165 समथिंग कुछ आया था, जिसमें इंजन ऑयल वगैरह, चेन क्लीनिंग वगैरह चार्जेस है। तो आप लोग देख सकते हैं कि डॉक्यूमेंट्स में क्या लिखा है और क्या चेंज किया है। तो मेरे हिसाब से इंजन का बोर हेड चेंज किया, मीन्स आई होप वो लोग ने ये चेंज किया होगा, क्योंकि जितना भी देखते हैं तो आप लोग को पता चलेगा ये नया पार्ट है। जब नया नया मेटल कटा हुआ होता है, उसका मार्क है यहाँ पर ना, वो पेंट वगैरह नहीं गया है। मेरा गेसिंग में इंजन का हेड अब बोर हेड चेंज किया, मीन्स यही चेंज किया होगा। बाकी तो मुझे नॉर्मली वही लग रहा है। तो गाड़ी चकाचक चिकना लग रहा है, क्योंकि सर्विस दिया था यार। घर में तो मैं धोता नहीं मीन्स कभी कभी धो लेता हूँ, पर टाइम कम मिलता है। अभी भी मुझे पार्ट टाइम ख़त्म करना है। अभी ये वीडियो वो करके पार्ट टाइम जाना है, उसके बाद फिर मेरा डे ड्यूटी जाना है। आते आते 9:30 हो जाएगा। सुबह उठो वही रोज होता था। बाकी ओवरऑल गाड़ी लुक्स गुड।
तो गाड़ी अच्छा है, मेरा कहने का मतलब ये नहीं था कि गाइस देखो गाड़ी बुरा है, ये नहीं है। मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसा है कि मुझे प्रॉब्लम बहुत फेस हुआ। तो ओवरऑल देखो इंडिया में बहुत लोग ने लिया, किसी को फेस हुआ है, किसी को फेस नहीं हुआ है। ऑफकोर्स दैट इज़ क्योंकि नया व्हीकल था तो किसी को प्रॉब्लम फेस होना ही था, किसी को। तो रॉनिन ग्रुप वगैरह में बात करता तो किसी और को भी सेम नॉइज़ का इशू फेस हो रहा है। तो गाड़ी ठीक ठाक है, ऐसा नहीं कि गाड़ी ऐसा नहीं है, पर एटलीस्ट जो प्रॉब्लम होता है कंपनी उसको सीरियसली फॉलो करना चाहिए और कस्टमर को ठीक से केयर करना चाहिए। ऐसा ना हो कि एक प्रॉब्लम के लिए हम डेली जाके वो लोग से झगड़े, वॉइस राइज करके बात करना पड़े। मेरा काफ़ी नोक-झोंक हो गया भाई। आप इधर सर्विस सेंटर का मैनेजर बोलो या पूरा बैंगलोर का जो भी देखते हैं टीवीएस का मार्केटिंग, वो उससे काफ़ी नोक-झोंक हो गया भाई। तू में आ गए थे हम तो मैं तो थोड़ा गुस्सा ज़्यादा है मेरा, तो जब गुस्सा होता है तो कंट्रोल नहीं होता है मेरा। तो डिस्कशन हो गया, बात में सोचता हूँ कि झगड़ना करके, बट जितना प्रॉब्लम मुझे फेस हो रहा है उसमें तो झगड़ना आपको बनता है, बिकॉज़ प्रॉब्लम मुझे फेस हो रहा है भाई। नया गाड़ी लेके इतना प्रॉब्लम फेस होगा तो किसको गुस्सा नहीं आएगा। मैंने वो लोग को भी यही पॉइंट ऑफ व्यू में रखा कि आप लोग मेरा जगह में देख के देखो कितना गुस्सा आता है। चलो ठीक है गाइस, अभी चलो ओके बाय बाय। लाइक कर दीजिए, शेयर, सब्सक्राइब एंड सपोर्ट। आई विल कीप अपडेटिंग।